हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय चैनल गोलू की मम्मी। तो मैं आज आपके साथ एक रेसिपी शेयर करने आई हूँ। तो मेरी एक रेसिपी नहीं है, मेरी दो रेसिपी है। वो मेरे और मेरे हस्बैंड की बहुत फेवरेट है, इसीलिए मैंने आपके साथ शेयर करना के लिए ये वाला वीडियो बनाया है। देखिए, मैंने आज ये टाइगर प्रॉन लाया था। देखिए, ये वाला प्रॉन पूरा ज़िंदा था। तो मैंने ये टाइगर प्रॉन को रेसिपी और एक चिकन रेसिपी बनाई है। तो चलिए आपके साथ मैं शेयर करती हूँ आज ये। तो देखिए, मैं ये टाइगर प्रॉन को मैं अभी ठीक से काट रही हूँ, क्योंकि ये बहुत ज़िंदा था, इसीलिए मुझे डर लग रहा था। तो हस्बैंड ने कहा कुछ नहीं होगा, तो हस्बैंड खड़े हैं। तो देखिए, मैं इसको पूरा अच्छे तरह से उसको कट कर रही हूँ। कट करने के बाद मैं इसको अच्छी तरह से धो लूँगी। धो लेने के बाद मैंने चिकन को धो लिया है। चिकन को धो लेने के बाद मैंने उसको पानी रिमूव करने के लिए रखा हुआ है साइड में। तो देखिए, मेरा प्रॉन हो गया है। देखिए, चिकन का पूरा पानी वॉश हो मैंने निकाल दिया है, छान लिया है। तो अब मैं इसमें मसाले, मतलब जो हम लोग का मैरिनेट होता है, वो कर दूँगी। तो मैरिनेट करने के लिए मैंने चिकन और प्रॉन दोनों में ही नमक, हल्दी और रेड चिली पाउडर और सरसों तेल, ये तीनों मैंने अच्छे से, देखिए, मैंने अच्छी तरह से इसको मैरिनेट कर लिया है। 15 से 20 मिनट आप इसको मैरिनेशन में रखिएगा। इससे क्या होता है, जो उसके जो मतलब जो धोने के बाद भी चिकन में देखिएगा बहुत मतलब रेड पानी रहता है, तो ये पूरी तरह से रिमूव हो जाता है। तो नमक हल्दी लगाने से बहुत अच्छा रहता है और आपका चिकन भी बहुत मतलब हार्ड हो जाता है, सॉफ्ट नहीं रहता है। वो लगा लेने से अच्छा रहता है। नमक हल्दी और थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल दीजिएगा, इससे अच्छा होता है कि वो मतलब बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। और मैंने यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा दिया था। तो कढ़ाई में मैंने एक तेज़पत्ता, एक सूखी मिर्च और 1 इंच का दालचीनी डाला है और 250 ग्राम प्याज डाला है। मेरे हस्बैंड को निकलना है, इसीलिए मैं अकेले ही शूट कर रही हूँ और अकेले ही मैं रेसिपी भी बना रही हूँ। तो बहुत जल्दीबाजी में काम हो रहा है सुबह को, तब भी मैंने ये रेसिपी आपके साथ शेयर करना ज़रूरी समझा। तो मैंने वो चिकन जो था वो मैंने एक एक करके उसमें, प्याज जब मेरा गोल्डन रेड हो गया था तब मैंने एक एक करके चिकन डाल दिया है। अब मैं इसमें मसाले डाल रही हूँ। जो एक पूरा जो हम लोग का पॉट होता है लहसुन का, वो डाला है। 1.5 इंच आपका अदरक डाला है और आपका 2 बड़े प्याज और 6-7 आपका हरी मिर्च, वो मैंने पेस्ट किया था। तो मैंने ये सिलबट्टा में पीसा है। चिकन में अगर आप सिलबट्टा में पीस के, देखिए सबका अपना अपना ये होता है, तो आप मिक्सी में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिलबट्टा में पीस के डालती हूँ मसाला। इससे चिकन का स्वाद बहुत अच्छा आता है। और ये 2 बड़े टमाटर है, तो मैं ये टमाटर भी डालूँगी चॉप करके, छोटे छोटे चॉप करके मैं ये डालूँगी। तो मैंने यहाँ पर मसाला लिया, आधा चम्मच हल्दी लिया है, 1 बड़ा चम्मच आपका रेड चिली पाउडर है जो तीखा वाला है, और धनिया आपका 1 बड़ा चम्मच है, और ज़ीरा आपका 2 बड़े चम्मच है। और मैंने वो टमाटर पूरा एकदम चॉप कर लिया था। और वो था आपका रेड चिली पाउडर 1 बड़ा चम्मच, जो आपका कश्मीरी वाला होता है सो। देखिए, ये है रेड चिली पाउडर कश्मीरी वाला, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो एक हाथ में मैंने फ़ोन पकड़ा हुआ और एक हाथ से मैं मिक्स कर रही हूँ, तो वो हो नहीं रहा है। तो तभी मैं कोशिश करती हूँ। मैंने 50% मैंने चिकन भून लिया है, मसाला भून लिया, उसके बाद मैंने टमाटर और नमक डाला। इससे क्या होता है, नमक डालने से आपका चिकन जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो आपको जब मसाला पूरा 50% भून जाए तब आपको नमक डालना है, इससे आपका चिकन टूटेगा नहीं। बहुत अच्छा तरह से मैंने भून लिया है। अब मैं इसमें सूखा, जो घर में जो पाउडर ज़ीरा होता है, जो आप लोग घर में बनाते हैं, वो वाला, वो मैंने 1 चम्मच डाला है। तो उसमें कुछ भी नहीं है, तो उसमें ज़ीरा है, एक तेज़पत्ता है, सूखी मिर्च को मैंने सूखा में फ्राई करके उसको पेस्ट बना के रखा हुआ था। और चिकन में आप हमेशा गर्म पानी डालिएगा, इससे चिकन का जो स्वाद होता है, मसाला का जो स्वाद होता है, वो ख़राब नहीं होता है। मैंने आलू को तेल में फ्राई करके रखा हुआ था अलग से, तो मैंने वो भी डाल दिया है। तो मैंने एक साथ ही सब डाल के, तो पानी मेरा गर्म हो गया था, तो मैंने वो डाल के, देखिए मेरा उबाल आ चुका है। तब मैं इसमें गर्म मसाला डालूँगी, शाही गर्म मसाला, जिससे चिकन का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और मैंने हरी मिर्च, 2 हरी मिर्च को बीच से तोड़ के मैंने डाला है। तो ये तीखा नहीं होगा, अच्छा ही लगेगा। ये बहुत अच्छा, आज चिकन बहुत अच्छा बना था। हस्बैंड ने भी बोला आज चिकन बहुत अच्छा बना है। तो इससे मेरा चिकन हो गया है। तो अब मैं इसको ढक देती हूँ। अब मैं
प्रॉन के उधर में चली जाती हूँ। तो मैं अभी प्रॉन बनाऊँगी। तो प्रॉन बनाने के लिए मेरा मसाला मतलब बहुत ज़्यादा, आधा घंटा में मेरे को हस्बैंड को, आधा घंटा भी नहीं है, 20 मिनट में मुझको हस्बैंड को खाना देना है। तो मैंने जल्दी से देखिए आधा अदरक लिया है और आधा प्याज लिया है और लहसुन लिया है। आप वो 8-10 कलियाँ लहसुन के बड़े वाले होते हैं वो दीजिएगा और एक हरी मिर्च को अच्छे से पेस्ट कर लीजिएगा। मैंने प्रॉन फ्राई कर लिया था और उसी तेल में मैंने एक कच्चा मिर्चा डाल के वो पूरा जो मसाला मैंने पेस्ट किया था वो मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर और नमक डालूँगी। और यहाँ पर जब तक मेरा मसाला हो रहा है तो मैं उधर में, मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ, लेकिन 2 चम्मच आप काला वाला सरसों और 2 हरी मिर्च को अच्छी तरह से बारीक से पेस्ट कर लीजिएगा, मतलब सिलबट्टा में पीस लीजिएगा अच्छी तरह से, मतलब पूरा मेही हो जाना चाहिए। तो वो मैं आप सरसों को जो है वो मैं पेस्ट नहीं डालूँगी, वो सरसों को मैं दिखाऊँगी आपको, जो उसको मैंने छाना है, जो आपका चाय छकनी होता है उससे मैंने छान के वो वाला पानी डाला है। तो वो वाला बहुत अच्छा टेस्ट आता है उससे। तो मैं उधर साइड में वही पीस रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर गैस भी चलाया हुआ है। तो हस्बैंड को मैंने बुलाया जो कि देखिए मेरा हो नहीं रहा है, तो आप थोड़ा सा मेरा फ़ोन को पकड़िए क्योंकि वो रेसिपी मेरे को शूट करना है। तो हस्बैंड आए तो वो ही अभी शूट कर रहे हैं और मैं उधर जल्दी एकदम मतलब मसाला पीस रही हूँ। देखिए मैंने नमक डाल दिया, स्वाद अनुसार आप नमक डालिएगा। देखिए अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पर सरसों पीस लिया है, सरसों पीस के मैंने इसको छान लिया है। तो थोड़ा सा पानी डालिएगा, तो उसमें से जितना आपको पानी जो डालना है मसाले में वही उतना ही पानी आप सरसों में डाल दीजिएगा। मतलब आपको बोला जाए तो कप, 1 कप से आधा कप से भी थोड़ा कम ही पानी डालिएगा, तो उससे अच्छा रहता है। तो मेरा तो प्रॉन मैंने 4 पीस प्रॉन था, तो उसके हिसाब से मुझे आधा कप ही पानी लगा है। तो आप उसी हिसाब से पानी डालिएगा। देखिए अच्छे से इसको छान लीजिएगा। मैंने इसका पानी अच्छे से निकाल लिया। देखिए ये बहुत सॉफ्ट, एकदम पूरा मक्खन जैसा लगेगा। जब आपका ग्रेवी बनेगा ना तो वो जो ग्रेवी होता है वो पूरा मुंह में घुल जाएगा और ये अच्छा नहीं लगता है। सरसों का जो वो जो रहता है ना छिलका, वो अच्छा नहीं रहता है। देखिए मेरा मसाला पूरा अच्छी तरह से भुन गया क्योंकि उसका तेल पूरा सेपरेट हो गया है। तो इसमें कुछ नहीं पड़ता, इसमें हल्दी, नमक और थोड़ा एक जीरा पाउडर और हल्का मसाला, इसी से आप प्रॉन बनाइएगा तो बहुत अच्छा बनेगा। देखिए मसाला मेरा अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैं वो वाला पानी डाल दूँगी। पानी डालने के बाद इसको उबलने दीजिएगा, इसको अच्छी तरह से उबलने दीजिएगा। तो हल्का पानी मैंने और भी डाला है, तो आप हिसाब से अपना पानी डालिएगा। ज़्यादा आपको थिक ग्रेवी चाहिए इसका पानी ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा सा ही पानी डालिएगा। ये आधा कप से थोड़ा सा ही ज़्यादा है। पूरा उबल गया, पूरा थिक हो गया है। तब अब मैं इसमें हरी मिर्चें काट के डाल देती हूँ, जिससे मैंने हरी मिर्च डालने से इसका जो सुगंध होता है वो बहुत अच्छा निकलता है, स्मेल बहुत अच्छा आता है। देखिए मैंने काठी लगा दिया था प्रॉन में, इसीलिए प्रॉन सब सीधा है। प्रॉन का टेस्ट भी बहुत अच्छा था और ये बना भी बहुत अच्छा। हस्बैंड ने बोला कि बहुत अच्छा टेस्ट बना। इतना जल्दी में मैंने बनाया है ना, ये 10 से 15 मिनट भी मेरे को नहीं लगा होगा कि मैंने ये रेसिपी बना दिया है। तो हस्बैंड बोले इतना जल्दी बना रही हो, अच्छा बनेगा? लूँगी कि हाँ। फिर खा के बोल रहे हैं हाँ अच्छा बना है। मैंने बहुत जल्दी में बनाया है ये, उसमें ही मैंने मसाला भी पीसा है। और ये पूरा मुझे जितना आपको ग्रेवी चाहिए, ये ग्रेवी थोड़ा थिक ही अच्छा लगता है। तो आप जब मतलब गैस बंद कीजिएगा उसके पहले सरसों तेल, मैं इसमें सरसों तेल डाल देती हूँ। 2 बड़े चम्मच के हिसाब से आप सरसों तेल डालिएगा। इससे आपका जो आपका वो झांझ होता है ना, जो बोलते हैं सरसों तेल का जो स्मेल होता है वो बहुत अच्छा इसमें मिलेगा। मैंने कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है प्रॉन के साथ। तो देखिए मेरी रेसिपी तैयार है, तो मैं हस्बैंड को खाना दूंगी। तो मैं प्लेटिंग कर देती हूँ। देखिए ये चिकन है, ये प्रॉन है, राइस है और ये मैंने वो साग बनाया था मैंने वो भी डाल दिया है। तो थैंक यू वॉचिंग माय चैनल फ्रेंड्स। और आपको ये रेसिपी पसंद आए तो घर में ट्राई कीजिएगा और मुझे लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। गोलू की मम्मी का आपको नमस्कार।